व बरकातहू अनमोल अनबा चैनल में खुशा मदीद अल्हमद मैं एक नई सीरीज शुरू कर रहा हूँ जिसमें अल्लाह ताल के नाइनटी नाइन जो नाम है उनके हर नाम के सिफ़ात बयान की जाएंगी और उसके अगेंस्ट जितने भी हैं वज़ाइफ इन वो बयान किए जाएंगे तो सबसे पहले अल्लाह ताल का पहला नाम अल्लाह अल्लाह एक ऐसा नाम है जो कि अल्लाह ताल का, ता का ज़ाती नाम है बाकी जो नाम है वो सिफाती नाम है अल्लाह ताला की सिफत है रहमान होना रहीम होना अता करने वाला रिजक अता करने वाला रज़ तो इस तरह के जो नाम है वो सारे सिफाती नाम है सिर्फ अल्लाह का जो नाम है वो झाती नाम है और इसी बुनियाद पे तमाम इसमानसमानसमान में अफजल नाम अल्लाह का है अल्लाह अल्लाह इसलिए कहा जाता है कि अता सिर्फ वही करता है अता करने वाली ज़ात ऐसा मुबारक नाम इस वक्त भी था जब कायन में कुछ नहीं था और ऐसा मुबारक नाम उस वक्त भी होगा जब कायन में कुछ नहीं होगा ये कायन आसमान ज़मीन तब तक क़ायम है जब तक अल्लाह का नाम गूंजता रहेगा नबी अक्रम सलाम की हदीस है मफहम यह बनता है कि इस रूहे ज़मीन पर क़्यामत बर्पा नहीं होगी जब तक के अल्लाह का नाम जब तक के इस ज़मीन पर अल्लाह अल्लाह कहा जाता रहेगा नमाज रोज़ा नहीं सिर्फ अल्लाह का ज़िक्र सिर्फ इसी बुनियाद पे ज़मीन और आसमान कायम है जब तक कायम रहेगी अल्लाह का जिक्र कायम रहेगा अल्लाह ये दुनिया कायम है अल्लाह के मशहूर नाम नानवे हैं फसरी ने पाँच हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार तक नाम शुमार किए हैं जारी बात है कि ज़मीन पर जितनी भी सफ़ार हैं वो अल्लाह ताली के जहाँ से निकली हैं तो हर किस्म को हर सिफत को हम काउंट करते जाएँ तो अल्लाह ताली की सिफत बन जाती है और अल्लाह का जो अपना नाम है वो जामिद है यानी कि इससे ना कुछ बनता है और ना कुछ से बना है इसलिए कहा जाता है लम वमय अल्लाह ताला का जब नाम लें तो इसके साथ कोई तीन का लफ्ज लगा देना चाहिए जैसे ताला जला जलाला जला हो जला हो अल्लाह तला के इल्काब तो इतने हैं कि अगर हम को अल्लाह तला सिर्फ ये कहते हैं कि पहले सारे इल्काब जो हैं जिस तरह बादशाह के नाम होते हैं उनके इल्काब लिए जाते हैं बादशाह सलामत फ़लाँ फ़लाँ अगर इस हिसाब से अगर हम इल्काब को लगाते जाते तो अल्लाह तला का नाम कभी लिया ही नहीं जाता और इसी तरह हम इस दुनिया से चले जाते आजम अल्लाह का नाम है सिर्फ अल्लाह के नाम का खालस अल्लाह के ध्यान से लिया जाता है और दिल में अल्लाह का नाम हो तो अल्लाह ताला तमाम हजात जायज़ हजात जा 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 पूरी कर देते हैं और हाल ही हाथ नहीं लौटाते। यानी कि अल्लाह का नाम सिर्फ़ खाली सयान से लिया जाए और दिल में भी अल्लाह हो और उसके अलावा कुछ ना हो तो अल्लाह ताला जो दुआ मांगते हैं कबूल करते हैं इस हिसाब से एक दो वजाइफ़ यहाँ पे बयान किए गए हैं कि या अल्लाह या हो या सिर्फ़ या अल्लाह के नाम को एक हज़ार मरतबा पढ़े यकीन के साथ कामिल यकीन के साथ और दिल को अल्लाह ताला यवज करके अल्लाह के नाम को व्यर्थ करते रहें एक हज़ार मरतबा जबकि आपको कोई भी हाजत हो तो आप इसके लिए एक हजार मरतबा पढ़ सकते हैं और ये आ, खास आ, मामूल है कि मिसाल तौर पर आपको बहुत ही हाजत या आप चाहते हैं कि जल्दी से कबूल हो जाए तो उसके लिए हा... कि हजार मरतबा सिर्फ अल्लाह का नाम दिल में रख के आपने हज़ार मरतबा पढ़ना है तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह वो दुआएं कबूल करेंगे और आम हालात में आखिर लाखी पढ़े सात नौ या ग्यारह मरतबा और उसके बाद सौ मरतबा अल्लाह ताला का नाम जो है वो उसका जिक्र करें इनशाला आपकी तमाम दुआएं जो है कबूल फरमाएंगे इस वजीफे को 11 दिन 40 दिन या मुसलसल जारी रखें तो पूरी जो आपकी जिंदगी है इसके लिए काफी होगा दुआ में यहाँ रखियेगाक्कम वरहमल बरकातहू